हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट टाइपिंग क्लास। जैसा कि आपको पता है कि हम टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो अपने इस चैनल पर डालते हैं। सो आज हम लोग टाइपिंग की वीडियो में हमने सुबह जो वीडियो डाली है वो इंग्लिश की वीडियो है। अब हम जो शाम को 7 बजे वीडियो डालते हैं वो हमारी हिंदी की वीडियो मिलती है। पर डे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों की टाइपिंग मिलेगी इस चैनल पे। वो भी यूपी ट्रिपल एससी की टाइपिंग है, अभी चल रही है। कुछ टाइम बाद हम अदर एग्ज़ाम को लेके टाइपिंग करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके हम चलते हैं अपनी वीडियो पे। आज हम हिंदी की टाइपिंग करेंगे, ठीक है। यहाँ से आते हैं और यूपी ट्रिपल एस सी सिलेक्ट करके अपनी हिंदी की टाइपिंग सिलेक्ट करते हैं, ठीक। और देखते हैं मेरी टाइपिंग स्पीड कितनी रहती है। आप भी अपनी टाइपिंग स्पीड कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक। गलती ऑब्वियसली जो लोग करते हैं वो क्या रहती है, गलती मोस्टली कीबोर्ड को देखकर टाइप करते हैं और एक्यूरेसी को गिरा देते हैं स्पीड के चक्कर में। तो हमें एक्यूरेसी को फोकस रखना है और स्पीड हमारी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। सो हम अपने चलते हैं वीडियो पर। दुनिया के गणतंत्रों में भारत प्राचीन गणतंत्रों में से एक है। यहाँ के मथुरा, पद्मावती और त्रिपुरी जैसे अनेक हिंदू राष्ट्र 2 से 3 हजार साल पहले तक केंद्रीय सत्ता से अनुशासित लोकतांत्रिक गणराज्य थे। केंद्रीय मुद्रा का भी इनमें चलन था, लेकिन भक्ति अतिरिक्त उदारता, सहिष्णुता, विदेशियों को शरण और वचनबद्धता आचरण कुछ ऐसे उदात्त गुणों वाले दोष रहे जिनकी वजह से भारत विडंबनाओं और चुनौतियों के ऐसे देश में बदलता चला गया कि राजनीति का एक पक्ष यहाँ समस्याओं को यथास्थिति में रखने की पुरजोर पैरवी करने लग जाता है। घुसपैठियों के भी समर्थन में आ खड़ा था।
परंतु अभी भी समान नागरिक संहिता आदि नियंत्रण और धर्मांतरण पर अंकुश के स्थायी कानूनी हल स्थापित करना बाकी है। यह विडंबना इसलिए भी है कि जब हमारे स्वतंत्रता सेनानी ब्रिटिश हुकूमत से लड़ सो फाइनली मेरी स्पीड 28.72 आई है दोस्तों। बैक स्पेस ज़्यादा यूज हो गए। तो फाइनल आप अपनी स्पीड टाइपिंग बताएं, कितनी आपकी स्पीड है टाइपिंग। मेरी स्पीड जो है इसमें कम इसलिए आ रही है क्योंकि मैंने बैक स्पेस ज़्यादा यूज करी। आप अपनी टाइपिंग स्पीड बताएं कमेंट में कितनी रहती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।